इक्वेटोरियल क्लाइमेट टेम्परेचर यूनिफॉर्म रहता है थ्रू आउट द ईयर। प्रेसिपिटेशन काफी ज्यादा हैवी है एंड वेल डिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू आउट द ईयर। वेजिटेशन यहाँ पे बहुत ज्यादा रिच है, बायोडाइवर्स है, क्योंकि हाई टेम्परेचर और रेनफॉल भी बहुत ज्यादा हाई है यहाँ पे। तो अमेजोन में जो फॉरेस्ट है बहुत ज्यादा डेंस है, इनको सेल्वास कहा जाता है। कैनोपी बहुत ज्यादा थिक होती है, जो सनलाइट है वो नीचे नहीं जा पाती है। सो प्लांट्स स्ट्रगल करते हैं ऊपर आने के लिए, क्योंकि जो टॉल ट्रीज हैं इनकी लेंथ होती बहुत ज्यादा होती है, 50 मीटर तक भी ये लंबे हो जाते हैं। तो नीचे वाले जो प्लांट्स हैं वहां तक सनलाइट तो पहुंचती ही नहीं है, तो यहाँ पे एपीफाइट्स मिलते हैं। एपीफाइट्स जो इस ट्री से होते हुए ऊपर पहुंच जाएंगे और फिर सनलाइट को वो शायद ले सकते हैं। तो यहाँ पे लेयर अरेंजमेंट है। ये एक ट्री है, देन कुछ ट्रीज थोड़े से छोटे भी होते हैं, कुछ फिर उससे छोटे होंगे, फिर जमीन पे भी कुछ प्लांट्स मिलते हैं जो कि शेड लविंग प्लांट्स हैं।